वाओ अमरूद। पर मुझे तो खांसी हो रही है, कैसे खाऊं? नहीं खा सकती। एक आइडिया आया है, खाऊंगी तो जरूर, सीजन का फल है। चलो आपको भी बता देती हूँ। अमरूद को चाकू में लगाया, गैस को ऑन करा, अमरूद को रखा, उसको गोल गोल घुमाएंगे सेम आंच पे। बस अब पूरा अमरूद सीख गया है। अब इसको एक पानी के बॉल में लेकर डाल देंगे जिससे वो इजीली छिल जाए। अब ये छिल गया है, अब इसको काट लेंगे। काटने के बाद सजा के इस पे काला नमक काली मिर्च डाल के फटाफट टेस्टी खांसी की दवाई तैयार है, और गले का दर्द भी में भी आराम मिलेगा आपको।